चलो चलो अंदर। हैप्पी हो बेटा।
देखो बेटा पूरी बिल्डिंग टॉर्टोइज बनी है। लग रहा है कछुआ, कछुआ का मुंह है इसमें, हम लोग अंदर घुस गए। पेटू
वाले देखते हैं मजा आया? मजा आया तो बोलो। ने बोला स्विमिंग कर रखे हो। शेर नहीं बेटा, तेंदुआ है, लेपर्ड। कब से यहीं पे घूम रहा है।
कहाँ क्या बना है? नीचे नीचे जमीन पे हट। क्या ढूंढ रहा है? क्या है वो? आगे देखो। तोड़ लो, चलो चलो। ये पसंद है। देखो बेटा कौवा। कौवा थोड़ी ना खाता है। मैं कौवा के बच्चे ये ले। चल कौवा आता। वो क्या है? आओ देखते हैं। ये तो रेनबो कलर का। रेनबो कलर का चिड़िया हम तो जिंदगी भर में नहीं। वो देखो ज़ेब्रा जैसा है। बुला के लाते हैं मम्मा को ना हंसी आई। चलो आगे। से मम्मा को ना बुला के लाते हैं। आगे आगे चलो, तुम आगे आगे चलो, मेरे साथ नहीं, आगे आगे चलो। यहाँ पे कौन सा चिड़िया है? ये देखो मोर। ये तो कितने छोटे छोटे हैं। मोर नाच रहा है। देखो मोर नाच रहा है। देखो कितने अच्छे पंख हैं। देखो नाच रहा है। कैसे नाच रहा है मोर? मोर कैसे नाच रहा है बताओ, करके बताओ। दोनों हाथ उठाओ। कर। चलिए अब आगे चलते हैं। आओ। ये है मोर की आवाज। कैसे बोला था? वो भी नाच रहा है।